नमस्कार दोस्तों, आप जो यह वीडियो में कांटेदार पौधा यह वनस्पति देख रहे हैं, इसको आप अच्छी तरह से पहचान लें, जान लें, क्योंकि यह आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद औषधि है। जी हाँ दोस्तों, जिन मित्रों को पुरानी से पुरानी खांसी है, दमा रोग है, श्वास रोग है, कफ की परेशानी रहती है, सिर दर्द से परेशान है, माइग्रेन से परेशान है, जिनको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं एवं गंजेपन की समस्या है, जिनके बाल असमय ही उड़ गए हैं, झड़ गए हैं, जिनके सर में डैंड्रफ की समस्या है, खुश्की की समस्या है, यह जो पौधा है यह ऐसे ही अनेक प्रकार के रोगों में रामबाण औषधि की तरह काम करता है। जी हाँ दोस्तों, इसको अलग अलग भाषाओं में अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि अंग्रेजी में येलो बेरिड नाइट सीड, संस्कृत में कंटकरी, चंद्रपुष्पा, हिंदी में कटेरी और भटकटैया के नाम से जाना जाता है। इसके साथ साथ तेलुगु में वाकड़ू और मराठी में भुईरंगनी कहा जाता है। मित्रों, आप इसे किस नाम से जानते हैं हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। साथ में इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, हो सकता है कि आप बाद में लाइक करना भूल जाएं। साथ में जो भी मित्र हमारे YouTube चैनल को आज पहली बार देख रहे हैं वह हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कोई भी वीडियो अपलोड करते समय सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों आइए अब जानते हैं इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में। सबसे पहले जानते हैं कि खांसी के लिए इसका प्रयोग किस प्रकार से करना चाहिए। दोस्तों, मौसम बदल रहा है और सर्दी जुकाम खांसी की समस्या होना आम बात होती है, चाहे वो बच्चे हों चाहे बुजुर्ग हों, यह सबके लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसका प्रयोग किस प्रकार से करना है, इसकी ताज़ा 3 से 4 पत्तियाँ, जी हाँ दोस्तों, इसकी ताज़ा 3 से 4 पत्तियाँ तोड़ करके, दोस्तों ध्यान रहे इसमें बहुत अधिक कांटे होते हैं, इसको बहुत ही सावधानी से तोड़ना है और तोड़ करके किसी भी माध्यम से पीस करके इसका कपड़े की सहायता से रस निकाल लें और 2 चम्मच रस और 1 चम्मच शहद के साथ सुबह शाम सेवन करते हैं तो आपकी खांसी 2 दिन में ही बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। यह आपके फेफड़ों के लिए, गले के इन्फेक्शन के लिए, कफ के लिए रामबाण औषधि की तरह काम करती है। इसका दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि जिन मित्रों को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, जिनको आधी सीसी की समस्या है, माइग्रेन की समस्या है, तो वह इसका किस प्रकार से प्रयोग करें। इसकी ताज़ा पत्तियों का रस निकाल करके 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम को नाक में डालने से माइग्रेन, सिर दर्द, आधा सीसी की समस्या बिल्कुल ही जड़ से ख़त्म हो जाती है। जिनको किसी भी प्रकार के दौरों की समस्या है, चाहे वो मिर्गी के हों चाहे वह किसी भी प्रकार से हो, यदि 4 बूंद सुबह और 4 बूंद शाम को नाक में इसका रस डाला जाए तो और उसका प्रयोग लगातार 40 दिन तक किया जाए तो दौरों की समस्या भी बिल्कुल ही ठीक हो जाती है। दोस्तों ध्यान रहे, किसी भी औषधि का लाभ लेने के लिए हमें 2 या 4 दिन नहीं बल्कि उसका लगातार प्रयोग करना ही पड़ेगा, तभी उस औषधि का हमें संपूर्ण लाभ मिल पाएगा। अब बात करते हैं कि गंजेपन की समस्या में इसका किस प्रकार से प्रयोग करें। आज के समय में बालों का पकना, डैंड्रफ होना, रूसी होना और बाल असमय झड़ जाना बहुत ही आम समस्या है। बालों की समस्या के लिए इसकी ताज़ा पत्तियों का रस निकाल करके उसको शीशी में भरकर रख लें, चाहे उसको फ्रीज में रख लें और रोज़ाना सुबह शाम लगभग 2 चम्मच की मात्रा में सिर पर हल्के हल्के जड़ों में मालिश करें तो आपके जो बालों की समस्या है, डैंड्रफ की समस्या है, रूसी है, खुश्की है, यह सभी प्रकार की बालों की समस्या के लिए रामबाण औषधि के रूप में कार्य करती है। जी हाँ दोस्तों, जिन मित्रों के दांतों में दर्द रहता है तो वह इसके ताज़ा पत्तों का रस निकाल लें और रुई की सहायता से वहाँ रख लें जहाँ आपको दांत में दर्द हो रहा है, तो आपका दांतों का दर्द थोड़ी देर में ही छूमंतर हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, यह दांत के दर्द के लिए भी बहुत असरकारक औषधि है। इसकी पहचान का तरीका यही है कि इसके पत्तों में बहुत अधिक कांटे होते हैं, इसके फूल बैंगनी रंग के और बीच में से पीले होते हैं, इस पर बैंगन जैसे फल लगते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।